بسم الله الرحمن الرحيم ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين وقد قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون صدق الله مولانا العظیم. سامعین گرامی، سورہ النحل اس کی آیت نمبر 90 اور 91 آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. رب کائنات نے پہلی آیت میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ قیامت کے روز ہم ہر ایک گروہ میں سے گواہ بنا کر ان کے سامنے پیش کریں گے، اور وہ گواہ خود انہی لوگوں میں سے ہوں گے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے ارشاد فرمایا گیا کہ ہم آپ کو اے رسول ان تمام گواہوں پر گواہ بنا کے بھیجیں گے، اور قیامت کے روز اٹھائیں گے اس روز. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد فرمایا گیا کہ وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ، ہم نے آپ پر ایک ایسی کتاب نازل کی ہے جس میں ہر چیز کو کھول کھول کر بیان کیا گیا ہے، ہر چیز کی وضاحت موجود ہے. وَهُدًا، وہ کتاب ہدایت ہے، رہنمائی ہے. وَرَحْمَةً، اور اس دنیا میں رہنے والے لوگوں کے لیے، مخلوقات کے لیے رحمت ہے. وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ، اور اطاعت کرنے والوں کے لیے اس میں بشارتیں ہیں اور خوشخبری ہے. اس پہلی آیت میں رب ذوالجلال جس بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ دنیا میں جتنی بھی گروہ اور جتنی بھی قومیں قیامت تک آئیں گی اور اپنی مدت پوری کر کے یہاں سے گزر جائیں گی، تو قیامت کے بعد حشر کے میدان میں تمام جماعتوں کے جو قیادت کرنے والے ہیں وہ ان پر گواہ بنائے جائیں گے. اور دنیا میں سب سے بڑی قیادت جو کرنے والے لوگ تھے وہ اللہ رب العزت کے بھیجے ہوئے انبیاء اور رسول تھے. اس لیے ہر ایک قوم کا سب سے بڑا گواہ جو اپنی قوم کے حوالے سے اس روز گواہی دے گا، وہ اس قوم کی طرف بھیجا جانے والا نبی اور رسول ہوگا، آدم سے لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک. اور ہر ایک رسول یہ گواہی دے گا اپنی قوم کو سامنے رکھ کے کہ کیا میں نے تم تک اللہ کا پیغام پہنچا دیا تھا، تو اس قوم میں سے کوئی شخص بھی انکار کرنے کی جرت نہیں رکھے گا. اس لیے کہ ہر نبی نے اللہ کے پیغام کو بڑی امانت اور دیانت کے ساتھ اپنی قوم تک پہنچایا. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام انبیاء کے ساتھ اور تمام قوموں کے اوپر سب سے بڑا گواہ بنا کے بھیجا جائے گا، اور انہیں یہ شرف عطا کیا جائے گا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہی بات کہیں گے کہ کیا میں نے اللہ کا پیغام تم تک نہیں پہنچا دیا تھا، تو یقیناً کوئی شخص انکار نہیں کر سکتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا پیغام پوری امانت اور دیانت کے ساتھ نہیں پہنچایا تھا. رسول جب گواہی دیتے ہیں تو درحقیقت اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اگر اس قوم نے اپنے رسول کی بات کو سمجھنے اور سننے کے بعد قبول نہیں کیا، تو قیامت کے روز پھر اس قوم سے قبول نہ کرنے کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم تک رسول کی بات پہنچ چکی تھی، اللہ کا پیغام پہنچ چکا تھا، تو پھر تم نے اس پر عمل کیوں نہیں کیا. اور امت مسلمہ کے اعتبار سے
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िम्मे जो पैगाम पहुंचाने का अमल था वो आपने मुकम्मल किया, और हमारे सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खड़ा करके ये पूछा जाएगा कि क्या आपने मेरा पैगाम इन तक पहुंचा दिया था। और यकीनन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब के पैगाम को पहुंचाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। एक उसका पहलू ये भी है। दूसरा पहलू ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत में से उन लोगों को देखकर कि जो अल्लाह के पैगाम पर अमल करते रहे, समझते रहे, ज़िंदगी में अपने आप को संवारने की कोशिश करते रहे, तो उनको देखकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश होंगे और उन्हें अल्लाह की रज़ा और उसकी मोहब्बत की बशारत देंगे। और जिन लोगों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए पैगाम को या सुनने से इनकार कर दिया, या समझने से इनकार कर दिया, या उस पर अमल करने से इनकार कर दिया, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उनकी शिफात से इनकार कर देंगे और उनके लिए रब से रहमत की दरख्वास्त करने से इनकार कर देंगे। इस वजह से जब हमारे सामने ये आयत पेश की जाती है तो ये महज एक वाक़े की तरफ इशारा नहीं है कि अंबिया खड़े कर दिए जाएंगे और उनसे पूछा जाएगा कि हाँ अल्लाह का पैगाम पहुँचा कि नहीं पहुँचा, बल्कि ये इस बात की तरफ इशारा है कि अल्लाह के पैगाम को कौन सुन रहा है, कौन समझ रहा है और कौन अमल कर रहा है। अगर किसी ने ये तीनों काम किए हैं तो वो रसूल की और अल्लाह की रज़ा हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। रसूलुल्लाह भी उनसे खुश होंगे और जिनसे रसूलुल्लाह खुश होंगे अल्लाह ताला भी यकीनन उनसे खुश हो जाएंगे। और जिन्होंने अल्लाह के रसूल के पैगाम को न सुना, न समझने की कोशिश की, न अमल के लिए तगोदो की, तो रसूलुल्लाह भी उनसे नाराज़ होंगे और उनके हवाले से परेशानी का शिकार होंगे। और जिनसे अल्लाह के रसूल नाराज़ होंगे तो अल्लाह ताला की नाराज़गी भी कन्फर्म है, उसमें कोई शक बाकी नहीं रह जाता। इसलिए इस आयत का जो बुनियादी मकसद है वो हमें ये बताया गया है कि तुम यानी हम उम्मत मुस्लिमा से ताल्लुक़ रखने वाले लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिए हुए पैगाम को अच्छी तरह जानने, समझने और उस पर अमल करने की कोशिश करें। फिर अगली आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बड़ी खूबसूरत अंदाज में अपने रसूल के आखिरी पैगाम को इंतहाई मुख्तसर और जामे शक्ल में हमारे सामने पेश किया, ताकि कोई शख्स इस बात के हवाले से परेशानी का शिकार न हो, या उसे इनकार करने का मौका ना मिले, या वो ये ना कह सके जनाब हमारे तो समझ भी नहीं आया था, पता नहीं कितना लंबा चौड़ा पैगाम था और हम तो कुछ समझ सके कुछ नहीं समझ सके और दुनिया वैसी गुजर गई, दुनिया की ज़िंदगी। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने पैगाम को इंतहाई मुख्तसर और जामे अंदाज में इस आयत के अगली आयत में हम तक पहुंचा दिया। और इस पैगाम को सुनने के बाद फिर हमारे पास कोई ऐसा जवाब नहीं होगा अगर हमने इस पैगाम को सुनने के बाद भी अपनी ज़िंदगी में इसको नाफिज करने की कोशिश न की। आइए वो पैगाम क्या है सुनने और समझने की कोशिश करते हैं और अपने अल्लाह से ये तौफीक मांगते हैं कि वह हमें इस पैगाम पर अमल करने की हिम्मत भी अता करे। इस आयत के बारे में और इस पैगाम के बारे में जो अभी मैं आपके सामने पेश करने वाला हूँ, अस्हाबे रसूल फरमाया करते थे कि अगर पूरे कुरान में सिर्फ यही एक आयत नाजिल हो जाती तो ये इंसानी ज़िंदगी में कामयाबी के लिए काफ़ी थी। पूरे कुरान का निचोड़ और रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम का मुकम्मल खुलासा इस एक मुख्तसर सी आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रख दिया है। और बहुत सारे अस्हाब इस आयत को एक मौजज़ाना आयत और पूरे कुरान का खुलासा समझा करते थे। आइए वो आयत क्या है, हमने इससे पहले भी इस आयत को बारहा सुना और हर जुमे के खुतबे में जब मैं अरबी में वो खुतबा बोलता हूँ आपके सामने पढ़ता हूँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए, तो उस खुतबे में इस आयत को बतौर एक हिस्से के पढ़ा जाता है ताकि हर जुमे में मुसलमानों को इस पैगाम को पहुँचाने का मौका मिल सके, याद दहानी हो सके। लेकिन बदकिस्मती से हम चूँकि अरबी ज़बान से नावाकिफ़ हैं, अरबी ज़बान से नावाकिफ़ होना कोई बड़ा मसला नहीं है, लेकिन ज़्यादा बदकिस्मती हमारी ये है कि हम कुरान मजीद के पैगाम से नावाकिफ़ हैं,
ऐसे भी बेशुमार लोग हैं कि जिन्हें अरबी ज़बान बैसीत ज़बान नहीं आती लेकिन कुरान मजीद की आयात का तर्जमा उन्हें आता है, सीख लेते हैं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह काम भी आसान कर दिया है और इसमें कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। मैं इसमें तहदीस नेमत जिसको कहा जाता है, इसका मतलब यह है कि जो नेमत अल्लाह ने दे रखी उसको बयान करना, ये मैं इस वजह से बयान कर रहा हूँ कि ये महज सुनी सुनाई बात नहीं बल्कि अपनी ज़ाती तजुर्बे की बात है कि हम 9 बहन भाई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे वालिद साहब को ये नेमत अता की, तो हम बहनें और हमारे जो भाई थे 9वीं जमात में, 9वीं और 10वीं जमात में अरबी ज़बान मुझे बिल्कुल नहीं आती थी, ना हम में से किसी को आती थी, लेकिन 1.5 साल में हमने कुरान मजीद का तर्जमा हर्फ ब हर्फ उसको याद करने की कोशिश की, बिल्कुल उस तरह जैसे कोई बच्चा कुरान मजीद की आयतें याद करता है इसी तरह हम कुरान मजीद का तर्जमा याद किया करते थे। और 1 घंटा बमुश्किल हर रोज़ हमारा सर्फ होता था, सुबह स्कूल जाने से पहले फजर की नमाज के बाद कोई 1-1.5 मील के फासले पर एक मस्जिद में हम लोग जाया करते, छोटे छोटे हम बहन भाई जा रहे हैं और वहाँ जा के तर्जमा पढ़ते। और 1.5 साल में हमने पूरे कुरान मजीद का, तमाम हमारी बहनों ने और भाइयों ने वालिद साहब की उस मेहरबानी की वजह से और उनकी तवज्जो की वजह से हमने ये तर्जमा सीख लिया। मैं ये बात आपसे और इस वजह से कहना चाहता हूँ कि ये मुश्किल नहीं है अगर हम हिम्मत करें और थोड़ा सा कोई ऐसा प्लान बना लें कि कुरान मजीद की 1 आयत का तर्जमा 1 हफ्ते में याद कर लें तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। और ये इतना बड़ा ख़जाना हमारे हाथ में आ जाएगा कि जिसकी कोई कीमत दुनिया में मुतय्यन नहीं की जा सकती। ये आयत हर खुतबे के जुमे में पढ़ी जाती है। आइए सुनते हैं कि ये पैगाम रिसालत क्या है और अल्लाह का पैगाम क्या है। अल्लाह फरमाते हैं, इन्नल्लाहा यअमुरु बिल अदली वल एहसान, अल्लाह ताला हुक्म देते हैं अदल का और एहसान का, व ईतादिल क़ुरबा और क़राबतदारों के साथ बेहतर सलूक करने का, वयन्हा अनिल फहशाई और मना करते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फहश कामों से, वल मुनकर और मुनकर कामों से, बुरे कामों से, नापसंदीदा कामों से, वल बग़ी और फसाद से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मना करते हैं, याइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून, ये है अल्लाह की तरफ से नसीहत ताकि तुम इस नसीहत को अच्छी तरह याद कर लो और इसको तुम इख्तियार कर लो। ये 6 बातें, 3 बातों का हुक्म और 3 बातों से मना किया गया। पहले 3 बातें कि इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदल, अदल का तुम्हें हुक्म देता है। ये अदल लफ्ज़ अदल ही इतना बड़ा है कि पूरे कुरान मजीद में सैकड़ों आयात इसी अदल की तफसीर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें अता कर दी। पूरी इंसानी माशरों में एक अदल ही वो बात है जिसकी वजह से अमन व सलामती कायम रह सकती है, जिसकी वजह से मोहब्बतें परवान चढ़ सकती हैं। अदल ही वो चीज़ है जिसकी वजह से इंसानों के अकीदे, इंसानों के आमाल, इंसानों के मामलात, इंसानों के रिश्तेदारियाँ ये कायम रह सकती हैं। जहाँ भी अदल को ठेस पहुँची वहाँ या अकीदा ख़राब हो जाएगा, या मामलात ख़राब हो जाएंगे, या ख़ानदानी ताल्लुकात बर्बाद हो जाएंगे। इस वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अदल का हुक्म दिया। बहुत ही मुख्तसर अंदाज में अदल को समझा जा सकता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के हवाले से अदल ये है कि अल्लाह की ज़ात में किसी और को शरीक न किया जाए। तौहीद अदल ही की एक अलामत है। अल्लाह की ज़ात में और उसकी सिफात में और उसके इख्तियारात में किसी और को शरीक न करना, यह अदल है। इसलिए कि अदल का बुनियादी माना ही यही बनता है कि जिसका जो हक है उसको दे दिया जाए। और अल्लाह का हक यह है कि उसको तौहीद के हवाले से मुकम्मल तौर पर तस्लीम कर लिया जाए और अल्लाह की तौहीद में किसी और को शरीक करने का गुनाह ना किया जाए। यह अदल नहीं होगा, जुल्म होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हक यह है कि खत्म नबूवत में किसी और को शामिल ना किया जाए। खत्म नबूवत के ऐलान के बाद कोई बंदा इस बात की जुरत न करे कि वह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत में और आपकी रिसालत में थोड़ा या ज़्यादा हिस्सा किसी और को देने की कोशिश करे। जिसने भी ख़त्म नबूवत में किसी और को थोड़ा या ज़्यादा हिस्सा देने की कोशिश की उसने अदल को छोड़ दिया। ख़त्म नबूवत और रिसालत के हवाले से उसने अदल को छोड़ दिया। कुरान मजीद का हक़ यह है और अदल उसमें यह है
کہ قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ کی آخری اور سچی کتاب مانا جائے اور اس کے سوا اللہ کی آخری کتاب کسی اور کو نہ مانا جائے. اللہ کی کتابیں ضرور ہیں لیکن اللہ کی آخری کتاب وہ کتاب حکمت یعنی قرآن مجید ہے.